fix low sound problems on iPhone. iPhone's speakers sound slow problem. How to increase iPhone speakers sound. एंड दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूं कैसे फ्रेंड आप लोग अपने आईफोन में स्पीकर का जो साउंड है उसे इंक्रीज कर पाओगे और आपको बहुत ही तेज़ी से गाइस यहाँ पे सुनाई देगा। आप बेसिक सी बातें आप लोग किसी को कॉल करते हो या फिर कुछ भी करते हो गाइस, यहाँ पे सॉन्ग सुनते हो, किसी को कॉल करते हो तो आपको क्या है साउंड है काफ़ी ज़्यादा स्लो है वो आपको सुनाई देता है। तो ऐसी स्थिति में आप लोग भी चाहते हो गाइस यहाँ पे जो उसे बढ़ाना, इंक्रीज करना वॉल्यूम, साउंड एंड स्पीकर्स को, तो आप लोग राइट वीडियो पे आए हो। आप बेसिक सी बात है गाइस, कई सारे बंदे लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा परेशान है, जानना चाहते हैं स्पीकर्स में आखिर प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है, क्यों आ रही है। अब आपके पास में आईफोन का कोई सा भी क्यों ना डिवाइस हो, आईफोन गाइस यहाँ पे 10 हो, 11 हो, तो 12 हो, 13 हो एंड 14 हो, सेम ट्रिक होने वाली है। आपको क्या करना है, अप्लाई करना है एंड फॉलो करना है, जिसके बाद में फ्रेंड आपकी प्रॉब्लम है फिक्स आउट हो जाएगी और आप लोग गाइस यहाँ पे इजीली जो साउंड को इंक्रीज कर पाओगे आईफोन डिवाइस के अंदर। ओके, सो दैट ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड आपको आना है अपने आईफोन की सेटिंग में। आईफोन की सेटिंग ओपन करना है, इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे साइड में आना है, आपको जनरल वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। कुछ इस प्रकार से फ्रेंड इंटरफेस देखने को मिलेगा। सॉफ्टवेयर अपडेट में आना है। सबसे पहले फ्रेंड चेकआउट करना है आपका आईफोन है कहीं ना कहीं अपडेट तो नहीं मांग रहा है। यदि फ्रेंड आपका आईफोन अपडेट मांग रहा हो तो उसको एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद में इधर से बैक आना है। बैक आने के बाद में अब आपसे दोस्तों को साउंड का एक सेटिंग मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब ये साउंड की सेटिंग को आपको सबसे पहले फुल कर देना है। साउंड की सेटिंग फुल करना है एंड उसके बाद में नीचे की साइड में आना है। यहाँ पे लिखा हुआ है लॉक साउंड, तो ये आपका लॉक साउंड ऑप्शन से अनेबल होना चाहिए। यदि ऑफ है आपको सिंपली इसको अनेबल करना है। अनेबल करने के बाद में गाइस यहाँ पे हैप्टिक्स का एक ऑप्शंस मिल जाएगा। यहाँ पे आल्सो प्ले वाले ऑप्शंस को अनेबल करना है। यदि आपका नीचे सिलेक्ट होगा फिर बाद में वापस आना है। अब जो आपका आईफोन में साइड में मोड बटन होता है जो कि ये वाला, तो ये आपका बटन है ना अनेबल होना चाहिए। यहाँ पे ऑन लिखा हुआ है तो ये आपको ऑफ रहना चाहिए, ठीक है। इसको ऑफ करना है। फिर उसके बाद में अब जो हमारी मेन ट्रिक है वो स्टार्ट होती है। क्या है, कई बार गाइस यहाँ पे आपका मोबाइल फ़ोन में वाटर या फिर लिक्विड वगैरह चला जाता है जो नीचे स्पीकर में, जिसके चलते आपको प्रॉब्लम है देखने को मिल जाती है। इसमें आपको क्या करना है, जो आपके स्पीकर्स हो गया आईफोन में, तो सिंपली क्या करना है, जो ब्रश होता है जिससे हम लोग टूथपेस्ट करते हैं, दांतों को मांजते हैं, उससे गाइस यहाँ पे हल्का सा पेट्रोल लगाने के बाद में इसको अच्छे से साफ करना है या फिर कोई बारीक सी सुई टाइम में लेना है। हल्का सा दोस्तों यहाँ पे सुई हो गई तो सुई को लेना है और इसमें अच्छे से साफ करना है, जिसके बाद में आपको ब्रश के जरिए गाइस हल्का सा ब्रश में पेट्रोल लगाना है। तो ये गाइस स्पीकर्स को आपको साफ कर लेना है। अब स्पीकर साफ करने के बाद में यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ से कट मारना है। आपको आना है आईफोन के होम स्क्रीन पे। अब लास्ट में एक काम करना है, आपने जो गाइस यहाँ पे आप लोग गाइस यहाँ आपने देखा होगा काफ़ी बंदे लोग, यूट्यूबर लोग आपको ये बोलते हैं कि ये ट्रिक यूज़ करो, वो ट्रिक यूज़ करो। तो आपको सिंपली एक काम करना है, ऑफिशियली गाइस यहाँ से जो मैं आपको तरीका बताया हूँ फॉलो करना है। लास्ट में आपको गाइस यहाँ से अपने आईफोन को रिस्टार्ट करना है, वॉल्यूम अप बटन दबाना है, डाउन बटन पावर बटन पे प्रेस करना है, आईफोन को फ्रेंड यहाँ से रिस्टार्ट करना है। अब जैसे फ्रेंड आपका आईफोन है रिस्टार्ट होता है, रिस्टार्ट करने के बाद में यहाँ से फ्रेंड जो आपका गाइस यहाँ से सारा काम है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब लास्ट में आपको एक काम करना है, जैसा कि फ्रेंड मैंने आपको बताया है, होता क्या है कई बार गाइस आप लोग लंबे समय से आईफोन को यूज़ करते हो तो यहाँ पर लिक्विड वगैरह चला जाता है, पानी वगैरह या फिर कचरा चला जाता है, तो उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने के बाद में फ्रेंड आपको उसके बाद में गाइस यहाँ से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद में आपको जो मैं तरीका बताया हूँ सेम आपको फॉलो करना है एंड लास्ट में आपको देखना है जो आपके आईफोन के अंदर वॉल्यूम है वो बहुत ही तेज़ी से गाइस यहाँ से इंक्रीज हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक बार दिखाना चाहूँगा। अब जैसे कि मैं इधर आया, ठीक है, और जैसे कि यहाँ से मैं आया और यहाँ पे मैं सर्च किया स्पीकर्स,
क्लीनर सर्च किया और ये साउंड हो गया, इसको सिंपली चालू करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आपका जो साफ़ हो जाएगा स्पीकर और बहुत ही तेज़ी से मतलब आवाज़ है तेज़ी से आना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, सो दैट आई होप सभी लोग समझ चुके हो। बाकी मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।